अरे परी जी ये मेरा आप फूल ले लीजिए। अरे नहीं नहीं परी जी, आप मेरा ये माला ले लीजिए। अरे नहीं नहीं परी जी ये मेरा जादुई छड़ी ले लीजिए। अरे नहीं नहीं परी जी, ये मेरा जादुई सोने का चिराग ले लीजिए। अरे नहीं नहीं परी जी ये मेरा यूनिकॉर्न ले लीजिए आप। अरे नहीं नहीं परी जी, ये मेरा सिंड्रेला ले लीजिए। हे प्रभु, मुझे कुछ उपाय बताइए, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा है कि मैं किसके तरफ जाऊं और किसके तरफ नहीं। अरे परी, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं यही लोग वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में बताएंगे कि तुम किसके तरफ जाओ।